जिनको भी कफ कोल्ड है, नस्से करना, लंग बस्ती करना, दिव्य पेय पीना, स्वासारी क्वाथ, उसमें भी पंचकोल मिला देते ज़्यादा कफ कोल्ड होता है तो। फिर स्वासारी वटी, स्वासारी प्रवाही, स्वासारी गोल्ड, फिर उसमें ब्रोनकोम, फिर उसमें ये करक्यूमिन गोल्ड, लक्ष्मी विलास संजीवनी। और जिनको कफ कोल्ड होता है उनको यहाँ लेप लगाते हैं, हल्दी, अदरक, लहसुन, प्याज, दिव्य धारा के साथ, यूकेलिप्टिस के पत्तों के साथ, अथवा रेडीमेड है पतंजलि बाम लपेट देते हैं, गले से लेकर के छाती तक लपेट और फिर नस्से देते हैं। उसके साथ ये दिव्य धारा का स्टीम भी दे देते हैं। फिर जिनको कफ कोल्ड होते हैं उनको खजूर कल्प ही कराते हैं। बहुत ज़्यादा भूख लगे तो थोड़ा सा चना, चना कितना 50 ग्राम, 25 ग्राम, 25-50 ग्राम अनार, 100-200 ग्राम पपीता, बाकी कुछ भी नहीं देते। और जिनका 80-90% जिनका फेफड़ा, एक तो उत्तराखंड के पति पत्नी आए, उत्तराखंड या यूपी के, उत्तराखंड के थे यहाँ, बोले जी मेरा 80% फेफड़ा काट दिया गया, सड़ गया था, मैंने 2 साल तक आपने जैसे बोला ऐसे ही किया, मेरा कटा हुआ पूरा फेफड़ा वापस ग्रो करके 100% नॉर्मल आ गया है। ये बड़ी घटनाएं हैं। जैसे लीवर, 1/4 लीवर ही तो जोड़ते हैं जब लीवर ट्रांसप्लांट करते हैं, जिसका काटते हैं उसका 1/4 काट लेते हैं, जिसको जोड़ते हैं उसका जोड़ देते हैं, अपने आप नॉर्मल साइज का आ जाता है विदिन 6 मंथ। ऐसे ही 1 से 2 साल में जिनका 80% फेफड़ा काट दिया गया उनका भी ग्रो होकर के वापस नॉर्मल हो जाता है। बाकी तो तुम्हारा तो छोटा मोटा ऊंचा नीचा हुआ है, अभी भी कोरोना के दंश तुम झेल रहे हो। कफ कोल्ड कैसा भी क्यों ना हो, ये वात पित्त कफ और इनके कॉम्प्लिकेशंस, इसका 100% सॉल्यूशन है ये योग। लंबा करना सीखो जरा, प्राणायाम करना पड़ेगा। प्राणायाम से बढ़ करके फेफड़ों के लिए दूसरा कोई तत्व नहीं है। और प्राणायाम गुरु भगवान की शरणागति में, गुरु के साथ, भगवान के साथ एकात्म होकर के करो। तो अभी तो मैं फिजिकल बेनिफिट्स के बारे में बात कर रहा था, मेंटल इमोशनल बेनिफिट्स के बारे में। योग से तो हम अतीन्द्रिय ज्ञान, शक्ति, संवेदना, सामर्थ्य, विद्या, विभूति, ऐश्वर्य से युक्त हो जाते हैं। योग तो है ही अतीन्द्रिय जगत से संपर्क करने का साधन और साधना। अतीन्द्रिय ज्ञान, अतीन्द्रिय बल पाते हो। न योगात परम बलम, न योगा परम समाधान। योग से बड़ा कोई समाधान नहीं, योग से बड़ा कोई बल नहीं है। न योगात परम धनम, इससे तो सब प्रकार का धन, ऐश्वर्य, सारी दौलत, सब कुछ मिल जाए।